Today we will discuss about the midbrain. Now here you can see this is the midbrain and it is the uppermost part of brainstem. As you know that brainstem consists of three parts. These are the midbrain, pons and medulla oblongata. Now this midbrain connects these pons with the forebrain also. Then this midbrain passes through the tentorial notch of tentorium cerebelli. And it has anterior surface. This one is the anterior surface and posterior surface. First of all, we will discuss about the anterior surface. Now, anterior surface, there is interpeduncular fossa. This hole is the interpeduncular fossa. Now, boundaries of interpeduncular fossa are anteriorly. Here you can see there is optic chiasma. Posteriorly, this one is the pons. Then on each side, we divide into anterolateral part and posterolateral part. Now anterolaterally it is bounded on each side by the optic tract, while posterolaterally it is bounded on each side by the crus cerebri. Then contents of the interpeduncular fossa are from anterior to posterior. These are tuber cinereum, mammillary bodies, posterior perforated substance and oculomotor nerve or third cranial nerve. Two rootlets. Now what is tuber cinereum? It is a raised area of gray matter between the mammillary bodies and optic chiasma. Now infundibulum, this part is the infundibulum. It arises from this tuber cinereum and the pituitary gland attached to this infundibulum. Then below these two spherical bodies are the part of hypothalamus. Then this posterior perforated substance is a layer of gray matter and it is perforated by branches of posterior cerebral artery. Then here you can see oculomotor nerve or third cranial nerve rootlets arises and they emerge from this fossa. And always remember, from anterior surface, third cranial nerve emerges from the anterior surface or interpeduncular fossa of the midbrain. Then we will discuss about the posterior surface. Now in this image you can see this is the posterior surface of the midbrain. Now on posterior surface there are four swellings and these four swellings collectively known as corpora quadrigemina. Corpora mean body and quadrigemina mean four. Now by a vertical line and by a horizontal line we divide these four swellings into two pairs, superior pair and inferior pair. Now superior or upper pair is known as superior colliculus and it make the part of visual pathway, while inferior colliculus lower swellings or inferior swellings, these are known as inferior colliculus and they make the part of auditory pathway. Then below this inferior colliculus, here you can see this nerve rootlets and this is the trochlear nerve that come out from the posterior surface. Then it runs laterally on lateral to the midbrain and finally reach on the anterior surface and then enter into the lateral wall of cavernous sinus. Now always remember that this trochlear nerve or fourth cranial nerve is the only nerve that arises from the posterior surface of the brainstem. All remaining nerves, cranial nerves, arises from the anterior surface of the brainstem. Then after that we will discuss about the lateral surface. Now here you can see this is the lateral surface. Now on lateral surface basically there are two brachium. This one is the superior brachium and this one is the inferior brachium. And there are two bodies. This one is the lateral geniculate body and this one is the medial geniculate body. Basically here brachium act like a arm and it connect each colliculus with the body. Now see that this one is the superior colliculus and this superior colliculus, it is attached to lateral geniculate body by this superior brachium, while this one is the inferior colliculus and inferior colliculus is attached to medial geniculate body by this inferior brachium. So it was a gross appearance. Then after that we will discuss about the internal features of the midbrain. Now when we'll study the internal features of the midbrain, we will take section of the midbrain at two levels. One is the transverse section at the level of inferior colliculus and other is at the level of superior colliculus.
Now remember here some terms. Always remember when we will draw the outline on anterior surface in midline, there will be the interpeduncular fossa. Then like the gross appearance. Then on laterally, there will be crust cerebri. When we will draw the posterior surface, just like the gross, there are the surface elevations. So it was the outline. Then after that, always remember that cavity of midbrain is cerebral aqueduct. So close to the posterior surface in midline, draw the cerebral aqueduct. अब यहाँ पे हम क्या करते हैं कि एक इस तरह से इमेजिनरी लाइन लेते हैं, ट्रांसवर्स लाइन, जो सेरिब्रल एक्वीडक्ट से बिहाइंड जितना पार्ट होगा उसको हम क्या कहेंगे, डेट इज़ द टेक्टम. और इस सेरिब्रल एक्वीडक्ट से फ्रंट पे जितना एंटीरियरली पार्ट होगा उसे हम कहेंगे डेट इज़ द सेरिब्रल पुडंकल. नाउ बाय दिस इमेजिनरी ट्रांसवर्स लाइन वी डिवाइड दिस पुडंकल इंटू राइट एंड लेफ्ट पुडंकल. अब क्या होगा कि अब ये पुडंकल फिर आगे फर्दर डिवाइड हो जाएगा इंटू टू पार्ट्स, और इसको डिवाइड जो की करेगी वो हमारे पास यहाँ पे बैंड ऑफ ग्रे मैटर है दोनों तरफ, ये वाला और ये वाला, इसे हम क्या कहेंगे, ये सब्सटेंशिया नाइग्रा है. ये सब्सटेंशिया नाइग्रा क्या करेगा, इस एरिया को जो सेरिब्रल पुडंकल है उसको डिवाइड कर देगा इंटू एंटीरियर पार्ट. दिस वन इज द एंटीरियर पार्ट एंड इट इज क्रस्ट सेरिब्री एंड पोस्टीरियर पार्ट. नाउ दिस पोस्टीरियर पार्ट इज नोन एज टेगमेंटम ऑफ मिड ब्रेन. सो दीज वर द जनरल फीचर्स. Then after this we will discuss the section of the midbrain. First of all we will discuss about the transverse section of midbrain at the level of inferior colliculus. Now first of all we will see the outline. Now here you can see outline is like the gross. This hole is the anterior surface, this hole is the posterior surface. Now remember that on anterior surface there was a interpeduncular fossa. So in midline draw interpeduncular fossa, then on each side draw crust cerebri, then posteriorly draw the surface elevation, and in below this surface elevation draw the inferior colliculus nucleus, because we take this section at the level of inferior colliculus. तो हम इस surface elevation के just below क्या draw करेंगे, inferior colliculus, and it is a large nucleus of grey matter or that it is located in the tectum. अब inferior colliculus अगर आप लोगों को याद हो तो ये कनेक्ट हो रहा था भाई इन्फीरियर ब्रेकियम टू द मीडियल जेनिकुलेट बॉडी एंड इट मेक द पार्ट ऑफ ऑडिटरी पाथवे. देन उसके बाद हम जो है इस इन्फीरियर कॉलिकुलस के एंटीरियरली, अब हम एंटीरियर की तरफ जाएंगे, पोस्टीरियर टू एंटीरियर जाएंगे, मिड लाइन में ड्रॉ करेंगे सेरिब्रल एक्वीडक्ट. वाई वी ड्रॉ सेरिब्रल एक्वीडक्ट, क्योंकि जो कैविटी ऑफ मिड ब्रेन है वो हमारे पास क्या होती है, वो सेरिब्रल एक्वीडक्ट होती है. एंड देन अराउंड दिस ड्रॉ द सेंट्रल ग्रे मैटर. अब इस सेंट्रल ग्रे मैटर में हमारे पास क्या होंगे, दो न्यूक्लियस होंगे जो कि पेयर्ड होंगे. अब इस जो सेरिब्रल एक्वीडक्ट के दोनों साइड पे हमारे पास क्या होंगे, मेसेंसेफेलिक न्यूक्लियस ऑफ ट्राइजेमिनल नर्व विच कलेक्ट द प्रोप्रियोसेप्टिव सेंसेशंस फ्रॉम हेड एंड नेक रीजन. और इस सेरिब्रल एक्वीडक्ट के एंटीरियरली दोनों साइड पे हमारे पास क्या होंगे, ट्रॉक्लियर नर्व का न्यूक्लियस आ जाएगा या फोर्थ क्रेनियल नर्व का न्यूक्लियस आ जाएगा. अब क्या होगा कि अब इसके जो फाइबर्स हैं वो किस तरह से इमर्ज कर रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. When they emerge from the trochlear nucleus, they goes laterally, then posteriorly. अब जब ये posteriorly जाएंगे तो ये emerge होंगे from the posterior surface. और जब ये emerge करेंगे तो क्या करेंगे, दोनों side के fibers आपस में decussate करेंगे. और decussation के बाद ये हमारे पास क्या करेंगे, ये lateral surface को cross करते हुए finally ये anterior surface पे आ जाएंगे. Then उसके बाद हमारे पास ये दोनों हमारे पास क्या हैं, they lie in the central grey matter. उसके बाद हमारे पास क्या होगा कि ये जो सेरिब्रल एक्वीडक्ट है, इस सेरिब्रल एक्वीडक्ट के दोनों साइड पे हम ड्रॉ करेंगे, देर इज़ डॉर्सल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस. अब ये जो डॉर्सल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस होता है, ये क्या होता है, एक बंडल ऑफ फाइबर्स डैट कनेक्ट द हाइपोथैलमस विद द मिडब्रेन एंड बोन्स. देन उसके बाद हमारे पास अब टेगमेंटम में हम क्या क्या चीज़ें ड्रॉ करेंगे. अब मिड लाइन में फ्रॉम पोस्टीरियर टू एंटीरियर वी विल ड्रॉ फर्स्ट ऑफ ऑल मीडियल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस, देन आफ्टर दैट टेक्टोस्पाइनल ट्रैक्ट, देन वी विल ड्रॉ डीकसेशन ऑफ सुपीरियर सेरिबेलर पुडंकल्स, एंड फाइनली वी विल ड्रॉ रूब्रोस्पाइनल ट्रैक्ट.
अब हमारे पास जो मीडियल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस है, आपको पता है डेट इज़ अ बंडल डेट कनेक्ट द थर्ड फोर्थ एंड सिक्स क्रेनियल नर्व विद द एट्थ क्रेनियल नर्व न्यूक्लियाई एंड विद द स्पाइनल पार्ट ऑफ असेसरी नर्व एंड एंटीरियर हॉर्न सेल्स इन द स्पाइनल कॉर्ड। देन हमारे पास जो टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट है, ये बेसिकली हमारे पास क्या करेगा, इट इज़ कंसर्न विद द रिफ्लेक्स पोस्टरल मूवमेंट इन रिस्पॉन्स टू विजुअल स्टिमुलस। उसके बाद हमारे पास ये डीकसेशन आ गई, और देन हमारे पास क्या आ गई, रूब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट। अब ये जो रूब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट है, इट कंट्रोल्स द एक्टिविटी ऑफ फ्लेक्सर मसल्स। अब यहाँ पे हमारे पास जो है डीकसेशन के लेटरली दोनों तरफ क्या होगी, रेटिकुलर फॉर्मेशन लाया करेगी। देन अब इस टेगमेंटम के लेटरल पार्ट में हमारे पास क्या होगा कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बैंड लाइक स्ट्रक्चर होगा। सारे जो मेनिस्कस थे, टोटल चार लेमिनिस्कस थे, अब वो लेटरल पार्ट ऑफ द टेगमेंटम में लाए करेंगे लाइक अ बैंड। अब इनका सीक्वेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, मीडियल लेमिनिस्कस, फिर स्पाइनल लेमिनिस्कस होगा, फिर ट्राइजेमिनल लेमिनिस्कस और फिर लेटरल लेमिनिस्कस। नाउ ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर, इस लेटरल लेमिनिस्कस को हम इस एंड पे क्यों ड्रॉ करेंगे, क्योंकि इसके जो फाइबर्स थे वो इन्होंने कहाँ पे जाना था, दे गो इनटू द इन्फीरियर कॉलिकुलस, क्योंकि ये पूरा एक पाथवे बना रहे हैं। तो इस वजह से हम लेटरल लेमिनिस्कस को वो हम इसके क्लोज ड्रॉ करेंगे। नाउ हम इसका पाथवे भी देख लेते हैं। अब अगर हम था कि कॉक्लियर न्यूक्लियाई जो थे, वहाँ से जो फाइबर्स आ रहे थे वो ट्रेपिजॉइड बॉडी और सुपीरियर ओलिवरी न्यूक्लियस में आ रहे थे। अब यहाँ से जो फाइबर्स असेंड कर रहे हैं वो क्या बना रहे हैं, वो लेटरल लेमिनिस्कस, और ये जो लेटरल लेमिनिस्कस है ये एंड कहाँ पे हो रहा है, इनटू द इन्फीरियर कॉलिकुलस। तो ये पूरा क्या बना रहे हैं, ऑडिटरी पाथवे। तो इसी वजह से हम जब यहाँ पे क्या करेंगे, जब ये ड्रॉ करेंगे तो लेटरल लेमिनिस्कस को हम किसके क्लोज ड्रॉ करेंगे, इन्फीरियर कॉलिकुलस के क्लोज ड्रॉ करेंगे। And we already know the function of all the lemnisci, already we'll discuss in other video. Then after that, here you can see substantia nigra. It is a band of gray matter having the medium sized multipolar neurons which has melanin in their pigment and they are concerned with our muscle tone. देन मोर एंटीरियरली जब हम जाएंगे तो हमारे पास क्या होगा, इंटरपोडंकुलर फोसा के दोनों तरफ क्रस सेरिब्रियम। अब इस क्रस सेरिब्रियम में क्या होता है, इंपॉर्टेंट डिसेंडिंग ट्रैक्स जो है ना वो पास करते हैं। मीडियल पार्ट में क्या होगा, फ्रंटोपोन्टाइन फाइबर्स होंगे और ये 1/6 एरिया लेंगे। देन हमारे पास क्या होगा, ये जो मिडल पार्ट है वहाँ पे क्या होगा, कॉर्टिको स्पाइनल और कॉर्टिको न्यूक्लियर फाइबर्स होंगे एंड इट टेक द 2/3 ऑफ द एरिया। और जो हमारे पास लेटरल पार्ट होगा वो क्या लेंगे, वो टेम्पोरोपोन्टाइन फाइबर्स यहाँ पे आएंगे और ये 1/6 एरिया जो है ना वो कवर करेगा। सो इट वॉज द ट्रांसफर सेक्शन एट द लेवल ऑफ इन्फीरियर कॉलिकुलस। नो रिमेंबर डैट जो मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर इस लेवल की होगी वो क्या होगी, एक तो हमारे पास इन्फीरियर कॉलिकुलस का न्यूक्लियस होगा, देन हमारे पास क्या होगा, इसमें मेसेंसेफेलिक न्यूक्लियस है और ट्रॉक्लियर नर्व का न्यूक्लियस है। और इसके अलावा हमारे पास जो है इसमें जो चारों जो बैंड जो लेमिनिस्कस हैं वो लाइक का बैंड लाए कर रहे हैं और सबस्टांशिया नाइग्रा जो है ना वो हमारे पास यहाँ पे है। तो ये जो फीचर्स हैं वो इसकी क्या हैं, दीज आर द मोस्ट कैरेक्टरिस्टिक फीचर और प्रोनाउंस्ड फीचर ऑफ दिस लेवल। इसके अलावा हमें यह भी पता होना चाहिए कि अब इस लेवल पर हमारे पास कैविटी क्या है, दैट इज़ कैविटी इज़ द कैविटी ऑफ सेरिब्रल एक्विडक्ट। अच्छा, उसके बाद हमें यह पता होना चाहिए कि ग्रे मैटर के न्यूक्लियाई यहाँ पे कौन कौन से हैं। न्यूक्लियाई हमारे पास है इन्फीरियर कॉलिकुलस, मेसेंसेफेलिक न्यूक्लियस हैं और इसके अलावा ट्रॉक्लियर नर्व का न्यूक्लियस है और हमारे पास जो है देन हमारे पास सबस्टांशिया नाइग्रा आ जाता है। उसके बाद हमें पता होना चाहिए कि हमारे पास मोटर ट्रैक्ट्स जो वाइट मैटर में हैं वो कौन कौन से हैं, वो हमारे पास कॉर्टिको स्पाइनल और कॉर्टिको न्यूक्लियर फाइबर्स हैं, फ्रंटोपोन्टाइन फाइबर्स और इसके अलावा हमारे पास टेम्पोरोपोन्टाइन फाइबर्स हैं और जो मीडियल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस हैं, दे मेक्स अ मोटर ट्रैक्ट्स, वाइल जो सेंसरी ट्रैक्ट्स होंगे वो सारे लेमिनिस्कस बनाएंगे, मीडियल लेमिनिस्कस, स्पाइनल लेमिनिस्कस, ट्राइजेमिनल लेमिनिस्कस और लेटरल लेमिनिस्कस। सो इट वॉज द ट्रांसफर सेक्शन ऑफ एट द लेवल ऑफ इन्फीरियर कॉलिकुलस। देन आफ्टर डैट वी विल डिस्कस द ट्रांसफर सेक्शन एट द लेवल ऑफ सुपीरियर कॉलिकुलस। अगेन अब हमारे पास क्या होगा, हमने क्या करना है, सबसे पहले देखना है कि हमने इसकी आउटलाइन कैसे ड्रॉ करनी है। अब आउटलाइन में ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर, आउटलाइन जो है वो क्रॉस के हिसाब से होगी। अब क्रॉस में एंटीरियर सरफेस पे क्या थे, इंटरपोडंकुलर फोसा था सेंटर में और दोनों तरफ हमारे पास क्या थे, क्रस सेरिब्री, वो ड्रॉ करेंगे। उसके बाद पोस्टीरियरली हम क्या करेंगे,
पोस्टीरियरली चार स्वेलिंग्स थी। अब चूंकि हम ये लेवल कहाँ पे ले रहे हैं, सुपिया कॉलिकुलस के लेवल पे ले रहे हैं, तो यहाँ पे हम सरफेस एलिवेशन बनाने के बाद इसके भी रो क्या ड्रॉ कर देंगे, सुपिया कॉलिकुलस न्यूक्लियस ड्रॉ कर देंगे। अब ये जो हमारे पास सुपिया कॉलिकुलस है, अगेन इट इज़ अ लार्ज न्यूक्लियस ऑफ ग्रे मैटर एंड इट इज़ अटैच्ड टू द लेटरल जेनिकुलेट बॉडी थ्रू द सुपीरियर ब्रेकियम। और अब इस जो सुपीरियर और ये विजुअल पाथवे का इम्पोर्टेंट पार्ट बनाएगा। अब इस सुपीरियर कॉलिकुलस के एंट्रोलेटरली दोनों तरफ हम क्या ड्रॉ करेंगे, प्रीटेक्टल न्यूक्लियस ड्रॉ करेंगे। देन अब हम पोस्टीरियर 20 जब आएंगे तो सबसे पहले हम अगेन, अब ये दोनों कहाँ पे लाई कर रहे हैं, ये टेक्टम में लाई करेंगे। उसके बाद हम इनके एंटीरियरली सेंट मिड लाइन में ड्रॉ करेंगे सेरिब्रल एक्विडक्ट, क्योंकि सेरिब्रल एक्विडक्ट क्या है, डेट इज़ अ कैविटी ऑफ मिड ब्रेन। और उसके बाहर हमारे पास क्या होगा, सेंट्रल ग्रे मैटर। अब सेंट्रल ग्रे मैटर में अगेन यहाँ पे दो न्यूक्लियस होंगे। अब इस सेरिब्रल एक्विडक्ट के दोनों तरफ हमारे पास क्या होगा, मेसेंसेफेलिक न्यूक्लियस ऑफ ट्राइजेमिनल नर्व जो कि प्रोप्रियोसेप्टिव सेंसेशन ले रहा है फ्रॉम हेड एंड नेक। और इस सेरिब्रल एक्विडक्ट के एंटीरियरली अब हम क्या करेंगे, ओकुलोमोटर नर्व जो न्यूक्लियर कम्प्लेक्स ड्रॉ करेंगे। उसमें हमारे पास मेन ये ओकुलोमोटर नर्व का मेन मोटर न्यूक्लियस आ जाएगा। उसके जस्ट बिहाइंड दोनों तरफ हमारे पास क्या होंगे, एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस होंगे। और उसके बाद हमारे पास क्या होगा, देन ये जो सेरिब्रल एक्विडक्ट है इसके दोनों तरफ क्या है, दे आर द डोर्सल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस जो कि बंडल है जो हाइपोथैलेमस को अटैच करा रहा है विद द मिड ब्रेन और मिड ब्रेन एंड पोन सॉरी। और देन हमारे पास जब अब इम्पोर्टेंट क्या है कि अब इस न्यूक्लियस से जो नर्व है वो इमर्ज कैसे करेगी। अगर आप लोगों को याद हो तो ग्रॉस में इंटरपोडंकुलर फोसा से जो नर्व आ रही थी वो कौन सी थी, थर्ड क्रैनियल नर्व। अब क्या होगा, रूटलेट्स जो हैं वो जब न्यूक्लियस से अराइज करेंगी फॉरवर्ड एंटीरियरली जाएंगी, अब इन रेड न्यूक्लियस के अंदर से पास होके जाएगी और फाइनली इट विल इमर्ज थ्रू द इंटरपोडंकुलर फोसा। देन हमारे पास जो है ओकुलोमोटर नर्व जो थी, ये हमें यहाँ ये किसको सप्लाई करेगी, ओकुलोमोटर नर्व जो है वो ऑल द एक्स्ट्रा ओकुलर मसल्स को सप्लाई करेगी एक्सेप्ट सुपीरियर ऑब्लिक एंड लेटरल रेक्टस। वाइल जो अभी हमने पिछला जो सेक्शन पढ़ा है उसमें हमारे पास जो ट्रोक्लियर नर्व थी उसने सुपीरियर ऑब्लिक को सप्लाई करना था, लेकिन अब यहाँ पे हमारे पास ये जो एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस है जो कि पैरासिम्पैथेटिक न्यूक्लियस है और इसके अलावा जो प्रीटेक्टल न्यूक्लियस है उनका यहाँ पे क्या फंक्शन है। उनका फंक्शन ये है कि ये हमारे पास एक होता है डायरेक्ट विजुअल रिफ्लेक्स एंड इनडायरेक्ट विजुअल रिफ्लेक्स। अब हमारे पास इसको हम डायरेक्ट और कंसेंशुअल एंड कंसेंशुअल राइट रिफ्लेक्स भी कहते हैं, ये उसमें टेक पार्ट करते हैं। बेसिकली क्या होता है कि जब हम किसी टॉर्च से लाइट शो करते हैं इन वन आई तो क्या होता है कि हमारे पास उस आई का प्यूपिल कंस्ट्रिक्ट हो जाता है, लेकिन साथ ही साथ क्या होता है कि दूसरी आई का भी प्यूपिल कंस्ट्रिक्ट हो जाता है। अब ये जो लाइट रिफ्लेक्स और इनडायरेक्ट लाइट रिफ्लेक्स है ये कंट्रोल किससे हो रहे हैं, ये प्रीटेक्टल और एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस से हो रहे हैं। अब कैसे ये पाथवे बनेगा, सबसे पहले जब हम लाइट शो करेंगे इस आँख पे तो क्या हुआ, हमारे पास क्या बनी, ऑप्टिक नर्व दोनों तरफ से आई, फिर क्या बना, ऑप्टिक क्याज्मा, उसके बाद क्या हुआ, ऑप्टिक ट्रैक। अब ये जब ऑप्टिक ट्रैक बनेगा तो इसके हमारे पास कहाँ पे जाना है, एट द एंड लेटरल जेनिकुलेट बॉडी। इस लेटरल जेनिकुलेट बॉडी से जाने में से पहले ही कुछ फाइबर्स क्या करेंगे, यहाँ से लेफ्ट करेंगे और ये मैसेज लेके जाएंगे इनटू द प्रीटेक्टल न्यूक्लियस जो कि हमारे पास मिड ब्रेन में लाया कर रहा होगा एट द लेवल ऑफ सुपीरियर कॉलिकुलस। अब प्रीटेक्टल न्यूक्लियस से फाइबर्स जो हैं वो बाईलैटरली कहाँ पे जाएंगे, दोनों तरफ के एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस में जाएंगे। उसके बाद एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस से जो फाइबर्स निकलेंगे वो क्या होंगे, वो प्री गैंग्लियोनिक पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स होंगे एंड दे विल गो विद द थर्ड क्रैनियल नर्व और उसकी जो इन्फीरियर ऑब्लिक ब्रांच है एंड फाइनली दीज रीच इनटू द सीलरी गैंग्लियन। अब वहाँ से क्या होगा कि पोस्ट गैंग्लियोनिक पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स अराइज करेंगे और इस शॉर्ट सीलरी नर्व के जरिए जाते हुए ये हमारे पास कंस्ट्रिक्टर प्यूपिलाई को सप्लाई कर देंगे, जिसकी वजह से हमारे पास क्या होगा, इस आई का जो प्यूपिल होगा वो कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा। अब क्या होगा कि हमारे पास इस आई का भी प्यूपिल कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा, क्योंकि क्या हुआ था कि हमारे पास जो प्रीटेक्टल से जो फाइबर्स निकले थे वो क्या गए थे, वो बाइलैटरली गए थे, वो दोनों साइड के एडिंगर वेस्टपाल न्यूक्लियस में गए थे। इसकी वजह से क्या होगा कि ये पाथवे इस आँख में भी जाएगा, जिसकी वजह से दोनों साइड की जो हमारे पास प्यूपिल हैं वो कंस्ट्रिक्ट होंगे। देन हमारे पास जो सुपीरियर कॉलिकुलस है वो क्या बनाता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट विजुअल बॉडी रिफ्लेक्स भी बनाता है, उसको कंट्रोल कर रहे हैं। अब विजुअल बॉडी रिफ्लेक्स कैसे बनेगा, जैसे
हमारी हमने किसी चीज़ को देखा है और उसकी जैसे हमारे पास से कोई चीज़ जा रही है और हम उस चीज़ को अचानक देखने लग जाते हैं तो वो रिफ्लेक्स कैसे बनेगा। सबसे पहले क्या होगा, ऑप्टिक नर्व होगी राइट एंड लेफ्ट, फिर क्या बनेगा, ऑप्टिक क्यास्मा, फिर ऑप्टिक ट्रैक्ट। अब ऑप्टिक ट्रैक्ट में से फाइबर्स जो हैं वो निकल के कहाँ पर जाएंगे, सुपीरियर कॉलिकुलस में, और सुपीरियर कॉलिकुलस से जो फाइबर्स निकलेंगे देन दे मेक द टेक्टो बल्बर एंड टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट। अब ये जो टेक्टो बल्बर ट्रैक्ट है इसके फाइबर्स मोटर न्यूक्लियर ऑफ क्रेनियल नर्व्स में चले जाएंगे, वाइल जो हमारे पास टेक्टो स्पाइनल है वो मोटर न्यूक्लियस न्यूरॉन ऑफ द एंटीरियर ग्रे कॉलम ऑफ स्पाइनल कॉर्ड में चल जाएंगे। देन आफ्टर दैट वी विल डिस्कस द रिमेनिंग सेक्शन। अब क्या होगा कि अब हमारे पास फ्रॉम पोस्टीरियर टू एंटीरियर, अब इस अकुलोमोटर नर्व के जो न्यूक्लियस है वहाँ पे फॉलोइंग स्ट्रक्चर लाई करेंगे टेगमेंटम में, मिड एरिया में। सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, मीडियल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस, देन हमारे पास ये आ जाएगी डोर्सल टेगमेंटल डिकसेशन, देन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, रेड न्यूक्लियस। एंड ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर डैट रेड न्यूक्लियस इज़ द ट्रेडमार्क ऑफ दिस सेक्शन। और इस रेड न्यूक्लियस के एंटीरियरली ये जो डिकसेशन है ये हमारे पास क्या होगी, वेंट्रल टेगमेंटल डिकसेशन। नो हमारे पास ये जो डोर्सल टेगमेंटल डिकसेशन है इट हैव द फाइबर्स ऑफ टेक्टोस्पाइनल एंड टेक्टो बल्बर ट्रैक्ट, देन हमारे पास ये जो वेंट्रल टेगमेंटल डिकसेशन है इट हैव द फाइबर्स ऑफ रूब्रोस्पाइनल एंड रूब्रो रेटिकुलर ट्रैक्ट्स। और इसके अलावा अब क्या होगा कि ये जो रेटिकुलर फॉर्मेशन है ये हमारे पास क्या होगी, रेड न्यूक्लियस के पोस्टीरियरली लाए कर रही होगी। अब हमारे पास ये रेड न्यूक्लियस क्या है, दीज आर द सिगार शेप मैस ऑफ ग्रे मैटर एंड ऑन सेक्शन दे अपीयर ओवॉइड इन शेप एंड इन फ्रेश स्पेसिमन दे अपीयर रेड बिकॉज दे हैव आयरन इन देयर साइटोप्लाज्म। और ये हमारे मसल टोन के साथ कंसर्न होते हैं बिकॉज यहाँ ऐसे क्या होगा, रूब्रोस्पाइनल ट्रैक्ट जो है वो निकलेगा जो कि हमारे फ्लेक्सर मसल्स को कंट्रोल कर रहे हैं। अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास क्या होगा, देन लेटरली अगेन अब क्या हो जाएगा, टेगमेंटम के लेटरल पार्ट में लेमनिस्कस लाए करेंगे, लेकिन ऑलवेज ऑलवेज रिमेंबर कि अब हमारे पास क्या होंगे, मीडियल स्पाइनल और ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस होंगे। जो लेटरल लेमनिस्कस है वो यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि वो हमने जो अपर सेक्शन पढ़ा था इन्फीरियर कॉलिकुलस के लेवल पे, तो लेटरल लेमनिस्कस हमारे पास एंड हो गया था इनटू द इन्फीरियर कॉलिकुलस। देन अगेन एंटीरियरली अब हमारे पास क्या आ जाएगा, दोनों तरफ सब्सटेंशिया नाइग्रा जो कि हमारे पास क्या है, लार्ज मोटर न्यूक्लियस है। और उसके बाद फिर एंटीरियरली हमारे पास दोनों तरफ के आगे क्रस्ट सेरिब्री, और इस क्रस्ट सेरिब्री में अगेन मीडियल पार्ट में हमारे पास फ्रंटोपोन्टाइन फाइबर्स होंगे, सेंट्रल जो इंटरमीडिएट पार्ट में कॉर्टिको न्यूक्लियर एंड कॉर्टिको स्पाइनल फाइबर्स होंगे, और फिर जो लेटरल एरिया होगा उसमें हमारे पास टेम्पोरोपोन्टाइन फाइबर्स होंगे। सो इट वॉज अबाउट द सेक्शन। नो ऑलवेज रिमेंबर अब इसमें प्रोनाउंस्ड फीचर या कैरेक्टरिस्टिक फीचर इस सेक्शन की क्या होंगी, सुपीरियर कॉलिकुलस, प्रीटेक्टल न्यूक्लियस होगा, इसके अलावा मीजेनसेफेलिक न्यूक्लियस और अकुलोमोटर नर्व का न्यूक्लियस, उसके साथ एडिंगर वेस्पाल न्यूक्लियस, और मेन जो है वो हमारे पास क्या है, ये रेड न्यूक्लियस होगा। देन इसके अलावा हमें ये भी ज़रूर पता होना चाहिए कि हमारे पास जो है इस सेक्शन में कैविटी कौन सी थी, वो कौन सी है, वो हमारे पास सेरिब्रल एक्वीडक्ट है। न्यूक्लियाई ग्रे मैटर में कौन कौन से होंगे, सुपीरियर कॉलिकुलस होगा, ठीक है, उसके बाद हमारे पास क्या होंगे, प्रीटेक्टल न्यूक्लियस है, मीजेनसेफेलिक न्यूक्लियस, अकुलोमोटर नर्व न्यूक्लियस, एडिंगर वेस्पाल न्यूक्लियस, और देन हमारे पास जो है जो मोटर ट्रैक्स होंगे, मोटर ट्रैक्स में क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, इसके अलावा सॉरी लास्ट में रेड न्यूक्लियस भी था। मोटर ट्रैक्स में अगेन हमारे पास सेम वही होंगे, फ्रंटोपोन्टाइन, कॉर्टिको स्पाइनल एंड कॉर्टिको न्यूक्लियर और टेम्पोरोपोन्टाइन फाइबर्स और मीडियल लॉन्गिट्यूडनल फेसिकुलस। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, रूब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट भी आ जाएगा। और हमारे पास स्पाइन जो सेंसरी ट्रैक्ट्स होंगे उसमें हमारे पास अब लेटरल लेमनिस्कस नहीं होगा, लेकिन बाकी तीनों होंगे, मीडियल, स्पाइनल और ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस, ये तीनों इसमें हमें नज़र आएंगे। सो इट वॉज ऑल अबाउट द ग्रॉस अपियरेंस एंड इंटरनल फीचर्स ऑफ द मिड ब्रेन।